पंजाब आज फ्लड की चपेट में है। वो जमीन जो पूरे हिंदुस्तान का पेट भरती है, आज वो खेत पानी में डूब गए। लोगों के घर, जानवर, फसलें सब पानी में बह गई। फिर भी पंजाब के लोग अपनों को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। उन्हें जरूरत है आपके हेल्प की, तो आपसे जो भी हो सके उससे उन एनजीओ को डोनेट करके उनकी मदद कीजिए जो ग्राउंड पर काम कर रही हैं। हाँ, लेकिन एक बार वेरीफाई जरूर कर लेना। और इस वीडियो को शेयर कर सवाल पूछिए उस सिस्टम से जो अब तक सॉलिड सोल्यूशन नहीं ला पाई फ्लड से निपटने का। और हम बस यही दुआ करते हैं कि वाहे गुरु और खुदा हम सभी की हिफाजत फरमाए।